Guys, welcome back to my channel. This is Best Friends Forever. तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक फ्लोरल और विद बर्ड्स डिज़ाइन। और ये बर्ड्स आप देख ही सकते हैं, मैंने थोड़ा सा कंप्लीट कर लिया है, लेकिन बाकी का पार्ट मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ कि मैं कैसे करती हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आज की वीडियो में मैं ये सब कलर्स यूज कर रही हूँ, आप देख लीजिए। ये है ब्लू, अल्ट्रा मराइन ब्लू, और ये सब कैमलिन के कलर्स है। पर्पल, लेमन येलो, ये ऑरेंज है, और ये है ब्रिलियंट पर्पल मीन्स पिंक के शेड में, और ये है ब्लैक एज यूजुअल ब्लैक, और हम लोग वाइट भी यूज किए हैं इसमें। फ्रेंड्स, आप सब लोग याद रखिएगा कि इस मीन्स जिस क्लॉथ में आप कर रहे हैं उसके नीचे एक कार्डबोर्ड होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वरना अगर आप ऊपर से कलर करोगे तो फिर नीचे वाले क्लॉथ में लग जा सकता है। आप प्लास्टिक भी यूज़ कर सकते हैं, आप बोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, और आप कार्डबोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो इधर कार्डबोर्ड यूज़ किया है। और अभी आप सब लोग देख सकते हैं, मैंने तो ये थोड़ा सा कंप्लीट कर लिया है बर्ड्स का, लेकिन आप शेडिंग देख देख के खुद भी बना सकते हैं। और फ्लावर्स तो मैंने कुछ कंप्लीट कर लिए, लेकिन कुछ अभी बाकी है। उन लोगों का शेडिंग मैं आप सभी को आगे वीडियो में दिखाती रहूँगी, तो आप सब लोग देखते रहिए। तो अभी मैं लीव्स बनाने के लिए ये लेमन येलो यूज़ कर रही हूँ, और ये ग्रीन कलर यूज़ कर रही हूँ। तो गाइस, मैंने अभी ग्रीन और येलो मिक्स करके ऐसे ही शेडिंग करके लिया है। ये मैं अभी लीफ कर रही हूँ, आप सब लोग देख ही सकते हैं। अभी मैंने इधर येलो यूज़ किया है, इसलिए देख सकते हैं आप सब लोग ये लीफ का जो टेक्सचर है वो बहुत ही सुंदर आ रहा है, और ये जो शेड भी हो रहा है इसमें बिल्कुल रियल लीफ की तरह लगेगा लास्ट में, आप देख सकते हैं। ये ऐसे हम लोग ने शेड्स लिया है, मतलब दोनों को आसपास बिठाया है ताकि हम लोग मिडिल से ले सके, और ये जो कलर आ रहा है वो बहुत ही सुंदर आ रहा है। आप सब लोग देख ही सकते हैं, मैं लीव्स के मिडिल में ये स्पेस रख रही हूँ ताकि ये टेक्सचर जो आए वो बहुत ही सुंदर आए। और ये छोटा छोटा मतलब लीव्स के जैसा ही है, वो सब हम लोग दे रहे हैं।
और हम लोग यहाँ पर ये जो सब अभी कर रहे हैं, मतलब लीव्स और ये फ्लावर पेटल्स जो अभी तक करते आए हैं, वो हम लोग ने फ्लैट ब्रश यूज़ किया है, नंबर 2 वाला। मिडिल में आप सब लोग ऐसे छोटे छोटे दे सकते हैं, जिससे ये और भी प्रोमिनेंट दिखता है। तो अभी मैंने जैसे जैसे आप लोगों को दिखाया, आप लोग वैसे वैसे ही सब लीव्स ड्राइंग करते जाइए। और येलो तो लीव्स में रहना ही चाहिए ताकि वो प्रोमिनेंट हो सके। ये आप देख ही सकते हो कितना सुंदर और प्रोमिनेंट दिख रहा है। इस ऐसे आप लोग बर्ड्स का, ये फ्लावर का जो बर्ड्स होता है, उसमें आप लोग लीव ड्राइंग करके उसके और भी प्रोमिनेंट बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग अभी ये ब्राउन कलर यूज़ कर रहे हैं वो ब्रांचेस बनाने के लिए। ये आप सब लोग देख ही सकते हैं, इधर मैं ब्रांचेस बना रही हूँ। और एक्चुअली मैं ये फैब्रिक अभी कॉटन में कर रही हूँ, इसलिए आप देख ही सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके फैब्रिक, मतलब जहाँ पर मैं थोड़ा सा फैब्रिक दे रही हूँ उधर ये सिंक हो जा रहा है, कलर्स को अब्सॉर्ब कर ले रहा है। हम लास्ट में इस बर्ड्स के पैर को ड्राइंग कर देंगे जब सब कुछ पूरा हो जाएगा। आप सब लोग देख सकते हैं, हम लोग इधर एक रोज़ बनाएंगे, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर सर्कल्स ड्राइंग करके रखे हैं ताकि हम लोग इधर एक रोज़ बना सकें। और ये मेन पार्ट है, ये और ये बर्ड्स मेन पार्ट है, इसलिए हम लोग इसे लास्ट में बनाएंगे इस रोज़ को। हम लोग रोज़ बनाने के लिए अभी पिंक मीन्स ब्रिलियंट पर्पल और वाइट का यूज कर रहे हैं। तो इन्हें मिडिल से लेना पड़ेगा ताकि दोनों साइड में दोनों कलर्स आए और मिडिल में इनका शेड बन जाए। तो इधर हम लोग कर रहे हैं अभी रोज अपना।
आप देख सकते हैं हमारा ये जो रोज़ था वो बहुत इजीली बन गया हमारे घर और बहुत सुंदर और अट्रैक्टिव भी बना है।